गिरती जाती है दिन प्रतिदिन प्रणयिनी प्राणों की हाला। भग्न हुआ जाता दिन प्रतिदिन सुभगे मेरा तन प्याला। रूठ रहा है मुझसे रूप से दिन दिन यौवन का साकी। सूख रही है दिन दिन सुंदरी मेरी जीवन मधुशाला। सूख रही है दिन दिन सुंदरी मेरी जीवन मधुशाला। गिरती जाती है दिन प्रतिदिन प्रणयिनी प्राणों की हाला। भग्न हुआ जाता दिन प्रतिदिन सुभगे मेरा तन प्याला। एक छलकता हुआ प्याला है मेरा अस्तित्व, मेरा होना इस सृष्टि में है प्रणयिनी, हे प्रेयसी। प्याला तन है तो हाला है प्राण, प्याला जीव है तो हाला है जान। मुखातिब है उस परम शक्ति से, उस प्रेयसी से, उस ईश्वर से जो कभी वाहे गुरु होता है तो कभी अल्लाह बन जाता है। जैसे जैसे भग्न हुआ जाता है ये प्याला, टूटता जाता है जगह जगह से, वैसे वैसे ही जर्जर हुआ जाता है ये तन, इस जीवन का रखवाला। रूठ रहा है मुझसे रूप से दिन दिन यौवन का साकी। सूख रही है दिन दिन सुंदरी मेरी जीवन मधुशाला। जो यौवन कभी साकी बन भरता था इस प्याले को लबालब, आज रूठ गया है मुझसे। कभी दमक उठता था जो चेहरा किसी की एक चितवन से, वो कहीं ओझल है आज मेरी नजरों से। मधुशाला से कम नहीं था मेरा ये जीवन, जहां साकी भी था और प्याला भी और अविरल बहती हाला भी। लेकिन आज सूखा पड़ा है यहाँ, कोई बारिश कोई सैलाब नहीं कि फिर से छा जाए यहाँ यौवन की हरियाली। यम आएगा साकी बनकर साथ लिए काली हाला। पी न होश में फिर आएगा सुरा विसुध यह मतवाला। यह अंतिम बेहोशी अंतिम साकी अंतिम प्याला है। पथिक प्यार से पीना इसको फिर न मिलेगी मधुशाला। पथिक प्यार से पीना इसको फिर न मिलेगी मधुशाला। यम आएगा साकी बनकर साथ लिए काली हाला। पी न होश में फिर आएगा सुरा विसुध यह मतवाला। वो रूठा साकी मेरे यौवन का साथी अब तो बस एक ही सूरत में लौट कर आएगा, उस अंतिम बेहोशी की काली हाला लेकर, वो अंतिम प्याला लेकर जिसे पीकर नहीं रहेगी कोई सुध बुध। छा जाएगी एक ऐसी मदहोशी जिसके बाद कोई होश नहीं होता। यह अंतिम बेहोशी अंतिम साकी अंतिम प्याला है। पथिक प्यार से पीना इसको
फिर न मिलेगी मधुशाला। फिर घेर लेगी एक ऐसी निद्रा जिसके बाद कोई जागरण नहीं। लेकिन उस क्षण को अविस्मरणीय बनाना है। निराशा नहीं, दुख नहीं, बल्कि प्रेम का दीप जलाना है। कोई पल खो न जाए कहीं, प्यार से पीना हर प्याला, न जाने फिर मिले न मिले ये मधुशाला। ढलक रही हो तन के घट से, ढलक रही हो तन के घट से, संगिनी जब जीवन हाला। पात्र गरल काले जब अंतिम साकी हो आने वाला, हाथ परस भूले प्याले का, स्वाद सुराज जिह्वा भूले। कानों में तुम कहती रहना, मधुकण प्याला मधुशाला। कानों में तुम कहती रहना, मधुकण प्याला मधुशाला। ढलक रही हो तन के घट से, संगिनी जब जीवन हाला। पात्र गरल का ले जब अंतिम साकी हो आने वाला। आंखों में लिए हुए उस परम प्रेयसी से मिलने की आस, और कानों में उसके सुरों की खनक, उसकी आवाज को सुनने की प्यास लिए इस तन के घट से जीवन की हाला ढलकती जा रही है। लेकिन सब स्वीकार है मुझे, क्योंकि इस पथ के अंतिम छोर पर तुम हो, और इस ओर प्रतीक्षा में मैं। हाथ परस भूले प्याले का, स्वाद सुरा जिह्वा भूले। कानों में तुम कहती रहना, मधुकण प्याला मधुशाला। भले ही क्यों ना पीना पड़े साकी का लाया वो अंतिम गरल का पात्र। हंसते हंसते पी लेंगे उसे, भुला देंगे वो यौवन का तन प्याला, और उसमें भरी प्रेमी जीवन की मादक हाला। हंसते हंसते पी लेंगे जहर मृत्यु का यम के हाथों। बस तुम कहीं दूर से कानों में घोलते रहना वो मधुकण, आंखों में बसा देना उस नवीन प्याले की झलक। हृदय में आस हो उस अंतिम मधुशाला की, उस अंतिम पड़ाव की, जब मेरा होगा तुमसे अंतिम मिलन। मेरे अधरों पर हो अंतिम वस्तु न तुलसी दल प्याला। मेरी जिह्वा पर हो अंतिम वस्तु न गंगा जल हाला। मेरे शव के पीछे चलने वालों, मेरे शव के पीछे चलने वालों, याद इसे रखना, राम नाम है सत्य न कहना, कहना सच्ची मधुशाला। राम नाम है सत्य न कहना, कहना सच्ची मधुशाला। मेरे अधरों पर हो अंतिम वस्तु न तुलसी दल प्याला। मेरी जिह्वा पर हो अंतिम वस्तु न गंगा जल हाला। और जब आ पहुंचे वो विदाई का पल, तब भी इन अधरों पर, इस जिह्वा को तुलसी दल या गंगा जल की आस नहीं। ये तुलसी दल, ये गंगा जल तो मात्र इस तन के, इस प्याले के साथ ही मात्र है। इन अधरों को, इस जिह्वा को केवल और केवल उस हाला की प्यास रहेगी,
एक नव जीवन की आस रहेगी हर हाल में, क्योंकि वही है शाश्वत सत्य जीवन का, क्रम का, निरंतरता का। मेरे शव के पीछे चलने वालों, याद इसे रखना, राम नाम है सत्य न कहना, कहना सच्ची मधुशाला। मेरी शव यात्रा में जो कांधा दे वो राम नाम सत्य न कहे, क्योंकि राम नाम सत्य का जाप मृतक के लिए तो होता ही नहीं, बल्कि उसके स्नेही जनों के लिए होता है, जिससे वो समझ सकें कि मृत्यु अटल है। और राम नाम ही वो अटल सत्य है जो उस दुख, उस वेदना से उन्हें उबारता है, उन्हें मानसिक शांति देता है। लेकिन उस अंतिम यात्रा का पथिक तो केवल यही आशा बांध चल देता है उस लोक में कि ये सृष्टि चक्र, ये मधुशाला ही अटल सत्य है, शाश्वत है, जो जन्म जन्मांतर तक फिर मिलती ही रहेगी। मेरे शव पर वह रोए हो जिसके आंसू में हाला, आह भरे वह जो हो सुरभित मदिरा पीकर मतवाला, दे मुझको वे कंधा जिनके पद मद डगमग होते हों, दे मुझको वो कंधा जिनके पद मद डगमग होते हों, और जलूं उस ठार जहां पर कभी रही हो मधुशाला। मेरे शव पर वह रोए हो जिसके आंसू में हाला, आह भरे वह जो हो सुरभित मदिरा पीकर मतवाला। कवि की कल्पना बड़ी अद्भुत है। यहाँ वो कहते हैं कि पीने वाला बस यही चाहता है कि उसके वियोग में जो आंसू बहें उनसे भी टपकती हो जीवन की आशा की अमृत धारा। नहीं चाहते कि कोई दुखी हो, चाहते हैं कि अगर कोई आह भी भरे तो मधु की महक हो उसकी श्वासों में। मदमत्त वो मतवाला अपने डगमगाते कदमों में भरे पिया मिलन की आस, झूमे गाए जश्न मनाए मेरी इस मिलन की वेला का, मेरे प्रियतम से, मेरे इस एकात्म के क्षण का। दे मुझको वे कंधा जिनके पद मद डगमग होते हों, और जलूं उस ठौर जहां पर कभी रही हो मधुशाला। ले जाए मुझे उस ठौर जहां पर श्मशान की आहें और सिसकियां न हो, बल्कि वहां जहां कभी बही होंगी जीवन की रस धाराएं, जहां कभी रही होगी मधुशाला। कण कण जहां का बस पुकारता हो जीवन को, शोक न करता हो मृत्यु का क्षण भर को। और चिता पर जाए उंडेला, और चिता पर जाए उंडेला, पात्र न घृत का पर प्याला, घंट बंधे अंगूर लता में, नीर ना भर कर भर हाला। प्राण प्रिय यदि श्राद्ध करो तुम मेरा, तो ऐसे करना। प्राण प्रिय यदि श्राद्ध करो तुम मेरा, तो ऐसे करना। पीने वालों को बुलवा कर, पीने वालों को बुलवा कर, खुलवा देना मधुशाला। और चिता पर जाए उंडेला, पात्र न घृत का पर प्याला,
घंट बंधे अंगूर लता में, नीर न भर कर भर हाला। चिता की अग्नि भी जले तो घी से नहीं, बल्कि उस पर उंडेला जाए मधु का प्याला। घी की आहुति का अंत्येष्टि क्रिया में विशेष महत्व बताया गया है, क्योंकि उससे उठने वाला धुआं वातावरण की नकारात्मक ऊर्जा को समाप्त कर श्रद्धा भक्ति भाव उत्पन्न कर देता है। लेकिन कवि का संकेत यहाँ पर शायद सोमरस की ओर है, जो प्राचीन परंपरा के अनुसार देवताओं की समर्पण का मुख्य पदार्थ माना जाता था, जिसके लिए अग्नि ही नहीं सभी वैदिक देवता लालायित रहते थे। सोमलता को तो कुछ विद्वान संजीवनी बूटी भी कहते हैं, जिसका रस व्यक्ति को चिर यौवन प्रदान करता है। प्राण प्रिय यदि श्राद्ध करो तुम मेरा, तो ऐसे करना, पीने वालों को बुलवा कर खुलवा देना मधुशाला। पूर्णतः सात्विक, बलवर्धक, आयुवर्धक और अपराजेय बनाने वाला जो सोमरस है, उसका इस लौकिक अर्थों के अलावा एक पारलौकिक अर्थ भी है। कहते हैं पितरों से भी प्राप्त होता है यह रस, और जब प्रयाण करता लेकर साथ सोमरस की अमर निधि वरुण और आदित्य से संयुक्त होता है जाकर, तो निखर जाता है उसका स्वरूप। संभवतः यही अपेक्षा रही होगी कवि की भी। घृत तो अर्थात घी केवल लौकिक नकारात्मकता को मिटाएगा, किंतु सोम का अर्पण तो मृतात्मा का देवत्व से परिचय कराएगा। किसी भी प्रकार इस प्रभाव को कम नहीं करना चाहते वो, इसलिए घंट बंधन भी सोमलता का अथवा अंगूर लता से हो और घट में भरी हो मधुमाती हाला। और तो और श्राद्ध के समय भी खुली हो मधुशाला हर जीवात्मा के लिए, और उसी हाला का अर्पण हो मृतात्मा के लिए भी, क्योंकि वो स्वयं अब देवतुल्य है और सोम पितरों और देवों का सबसे प्रिय पेय भी तो है। नाम अगर पूछे कोई तो कहना बस पीने वाला। नाम अगर पूछे कोई तो कहना बस पीने वाला। काम ढालना और ढलाना सबको मदिरा का प्याला। जाति प्रिय पूछे यदि कोई कह देना दीवानों की। जाति प्रिय पूछे यदि कोई कह देना दीवानों की। धर्म बताना प्यालों की ले माला जपना मधुशाला। धर्म बताना प्यालों की ले माला जपना मधुशाला। नाम अगर पूछे कोई तो कहना बस पीने वाला। काम ढालना और ढलाना सबको मदिरा का प्याला। इस दुनिया से जाने वाला हर शख्स अपनी कुछ पहचान यहाँ छोड़ जाना चाहता है, लेकिन यहाँ जिस पहचान की बात है, यानी पीने वाला, जिसे साधारण भाषा में आप पियक्कड़ या बेवड़ा भी कह सकते हैं, ऐसी पहचान तो कतई नहीं। लेकिन इस मधु प्रेमी की तो बात ही अलग है। फक्र है उसे कि वो एक पीने वाला है, और इसी पहचान में वो अपने जीवन को सफल मानता है। जीवन का एक ऐसा रस पी पी कर मतवाला है वो। एक प्याले में ढल गई है उसकी काया, जिसकी प्यास कभी कम नहीं होती, जिसकी आत्मा है मधुरस का अमृत। वो खुद तो ढला ही है, सबको ढालना चाहता है उसी प्याले के स्वरूप में। जाति प्रिय पूछे यदि कोई
जाति प्रिय पूछे यदि कोई, कह देना दीवानों की। धर्म बताना प्यालों की, ले माला जपना मधुशाला। इस दीवाने का कोई धर्म नहीं, कोई जाति नहीं। हृदय में है उसके प्रेम रूपी हाला और हाथों में प्यालों की माला। उसका धर्म है तो बस यही जपमाला, और जाति नाम पहचान है मात्र पीने वाला। ज्ञात हुआ यम आने को है, ले अपनी काली हाला। जब ज्ञात हुआ यम आने को है, ले अपनी काली हाला। पंडित अपनी पोथी भूला, साधु भूल गया माला। और पुजारी भूला पूजा, ज्ञान सभी ज्ञानी भूला। किंतु न भूला मर कर के भी पीने वाला मधुशाला। किंतु न भूला मर कर के भी पीने वाला मधुशाला। ज्ञात हुआ यम आने को है, ले अपनी काली हाला। पंडित अपनी पोथी भूला, साधु भूल गया माला। साक्षात रुंड मालधारी रुद्र के समान रूप लिए ये पीने वाला गले में डाले प्यालों की माला, यम को भी टक्कर देने को तैयार है। जिस यम को सामने देख पंडित अपनी पोथी भूल जाए, सारा अज्ञान उस ज्ञानी का क्षण भर में साफ हो जाए। साधु अपनी माला उसकी गिनती भूल जाए। जीवन भर पूजा की जिसने नियम से निर्विघ्न, राम नाम की रटना रही जिसकी जिह्वा पर सदा, वो यम को देखकर अपने आराध्य को, अपने राम के नाम को ही भूल जाए। और पुजारी भूला पूजा, ज्ञान सभी ज्ञानी भूला। किंतु न भूला मर कर के भी पीने वाला मधुशाला। लेकिन इस पीने वाले के लिए, इस मधु प्रेमी के लिए वो यम काल नहीं है, वो तो उसका साकी है। और वो काली हाला अमृत समान है उसके लिए, क्योंकि उसने जिया है भरपूर उस जीवन को, पिया है भरपूर उस प्याले को। पारितोषिक है ये अमृत उसके लिए, जिसे लेकर आया है उसका वो प्यारा बिछड़ा साकी। बिछोह नहीं है ये तो मिलन की घड़ी है उसके लिए, उस अंतिम मिलन की जिसके बाद कोई जुदाई नहीं। यम ले चलता है मुझको तो, यम ले चलता है मुझको तो, चलने दे ले करके हाला। चलने दे साकी को मेरे, साथ लिए कर में प्याला। स्वर्ग नरक या जहां कहीं भी, तेरा जी हो ले कर चल। ठौर सभी हैं एक तरह के, साथ रहे यदि मधुशाला। ठौर सभी हैं एक तरह के, साथ रहे यदि मधुशाला। यम ले चलता है मुझको तो, चलने दे लेकर हाला। चलने दे साकी को मेरे, साथ लिए कर में प्याला। अंत्येष्टि जीवन का अंतिम पड़ाव होता है, और जब अंतिम सफर पर जा रहा होता है यात्री, तो उसकी जिह्वा पर तुलसी दल, गंगा जल, 4 कंधों का आधार,
राम नाम सत्य की टेर साथ होती है उसके। लेकिन इस प्रेमी मत वाले को तो हाला के सिवाय कभी कुछ नहीं चाहिए। गंगा जल तो इसी संसार का है, यही छूट जाएगा। लेकिन प्रेम के रस से भरा है जो प्याला, जो घट सराबोर है जीवन के अमृत से, वो तो मरकर भी कभी नहीं मरता। स्वर्ग नरक या जहां कहीं भी तेरा आजी हो लेकर चल, ठौर सभी हैं एक तरह के, साथ रहे यदि मधुशाला। तो यम के पीछे यूं आत्मविभोर होकर चल देता है वो, जैसे साकी के हाथ की सुराही की धार के लिए तड़पता हुआ प्याला हो। फिर चाहे अंतिम पड़ाव कोई भी हो, सभी ठौर एक जैसे हैं उसके लिए। फिर चाहे स्वर्ग मिले या नर्क, क्या फर्क पड़ता है जब साकी साथ है, हाला उसके हाथ है, तो प्याले को भला गम कैसा। पाप अगर पीना है, पाप अगर पीना, समदोषी तो तीनों दोषी हैं। साकी बाला नित्य पिलाने वाला प्याला, पी जाने वाली हाला, साथ इन्हें भी ले चल मेरे, न्याय यही बतलाता है, कैद जहां मैं हूं की जाए, कैद जहां मैं हूं की जाए, कैद वहीं पर मधुशाला। पाप अगर पीना, समदोषी तो तीनों, साकी वाला नित्य पिलाने वाला प्याला, पी जाने वाली हाला। क्यों कहते हैं लोग कि पीना पाप है? यदि है तो उतना ही दोषी साकी है, उतना ही जिम्मा मधुशाला का भी है, और वहां पिलाए जाने वाली हाला का भी है। न्याय तो तभी होगा जब तीनों को एक साथ बंदी बनाया जाएगा। कितनी अद्भुत कल्पना है यहाँ कवि की। याद आ रहा है एक मशहूर गीत जो पूरी तरह से इस भाव को साकार करता है, फिल्म तीसरी कसम का। काहे बनाए तूने माटी के पुतले, धरती ये प्यारी प्यारी मुखड़े ये उजले, काहे बनाया तूने दुनिया का खेला, जिसमें सजाया जवानी का मेला। क्यों रच दी एक ऐसी दुनिया, खोल दी एक ऐसी मधुशाला, जहां मैं रोज जी भर पिया, जी भर जिया। भेष बदलकर तू खुद भी कभी साकी बनकर आया, कभी राह दिखाई, कभी राह से भटकाया, और अब फिर एक अलग ही भेष में आधम के हो, यम बनकर बंद करना चाहते हो मेरी मधुशाला के द्वार। साथ इन्हें भी ले चल मेरे, न्याय यही बतलाता है, कैद जहां मैं हूं की जाए, कैद वहीं पर मधुशाला। तो कहते हैं कि अब जब आ गए हो इस नए भेष में यम बनकर, मधुशाला के द्वार मेरे लिए बंद कर दिए हैं तुमने, लेकिन लत पड़ गई है मुझे इस मधु की। जहां चलूंगा ये भी साथ चलेगी मेरे, और तुम भी, और फिर लौटूंगा मैं। ये सजा तो अब सदा के लिए है, जहां मैं रहूंगा वहीं होगी मधुशाला, और फिर तुम आओगे भरने के लिए मेरा प्याला, बनकर मेरी प्रणयिनी साकी बाला। शांत सकी हो अब तक साकी, पीकर किस उर की ज्वाला, शांत सकी हो अब तक साकी, पीकर किस उर की ज्वाला, और की रटन लगाता जाता जाता हर पीने वाला। कितनी इच्छाएं हर जाने वाला, छोड़ यहाँ जाता, कितने अरमानों की बनकर कब्र खड़ी है
मधुशाला। कितने अरमानों की बनकर कब्र खड़ी है मधुशाला। शांत सकी हो अब तक साकी, पीकर किस उर की ज्वाला। और की रटन लगाता जाता हर पीने वाला। कब भरता है मन किसी का पीने से, कब थकता है कोई प्राणी जीने से। तेरी ये माया रूपी मधुशाला है ही ऐसी कि कभी अरमान पूरे ही नहीं होते किसी के। कितना ही पी ले इस जीवन रस को, बस और की रट लगी रहती है। कितनी इच्छाएं हर जाने वाला छोड़ यहां जाता। कितने अरमानों की बनकर कब्र खड़ी है मधुशाला। बड़ा ही निर्मोही है तू, सजा के जीवन की दुकान, जगा के नए नए अरमान। अचानक ही एक दिन लगा देता है उस पर ताला। कितनी इच्छाएं आधी अधूरी लिए मन में, प्यासा रह जाता है पीने वाला। उत्सव मनाती थी कभी जो हर पल, गूंजती थी जहां प्यालों की खनक पल पल। उसी में दफन हो जाते हैं सारे ख्वाब, सारे सपने, सारी इच्छाएं, जिनकी कब्र बन जाती है मधुशाला। लेकिन विश्वास है मेरा, वो कब्र नहीं रहेगी सदा। ये अंत नहीं है इसका, फिर सजेगी दुल्हन की तरह। फिर बरसेगा जीवन का अमृत, फिर छलकेंगे वो प्याले, फिर भर देगी साकी बारा।